बिहार विधानसभा सचिवालय आवश्यक सूचना। बिहार विधानसभा सचिवालय के विज्ञापन संख्या 02/2024 के अंतर्गत कनीय लिपिक के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु दिनांक 12/9/2025 को निर्धारित टंकण जांच तकनीकी कारणों से रद्द कर दी गई है। अब ये परीक्षा दिनांक 15/9/2025 को उसी परीक्षा केंद्र संगम IT पॉइंट RP कॉम्प्लेक्स नियर विजय सिंह यादव पथ नियर त्रिभुवन स्कूल रोड सगुना खगौल रोड दानापुर 801105 में निम्न कार्यक्रमानुसार होगी। रिपोर्टिंग टाइम 1 PM, गेट क्लोजर टाइम 2:30 PM, एग्जाम स्टार्ट टाइम 3 PM, एग्जाम एंड टाइम 4 PM। परीक्षा के लिए पूर्व में निर्गत प्रवेश पत्र ही मान्य होगा। इसके लिए अलग से प्रवेश पत्र निर्गत नहीं किया जाएगा। बीरेंद्र कुमार, अवर सचिव, बिहार विधानसभा सचिवालय, पटना।